आ गया है तुम्हारा बाप। दिल से बुलाया, बालवीर आया। परीलोक में बिन बुलाए घुसने की सजा जानता है, जम के धुलाई और बेइज्जती अलग से। पर तुझे देखकर लगता है कि तुझे तो मार खाने की आदत है और इज्जत तेरे पास ज्यादा है नहीं। तो बता, पहले बची कुछ इज्जत उतारूं या फिर पिटाई से शुरू करूं?